जय श्री महाकाल दोस्तों, स्वागत है मेरा आज का न्यू ब्लॉग में। दोस्तों आज हम बोलबम कांवड़ यात्रा में शामिल होने जा रहे हैं। सियावा महानदी के उद्गम स्थल से टेढ़ोंगर शिव मंदिर तक कांवड़ यात्रा में शामिल होने जा रहे हैं। दिखाते हैं आगे का ब्लॉग। स्वाद, शुद्धता और भक्ति का अनोखा संगम। दोस्तों सियावा का पेट्रोल पंप में पहुंच गए हैं। श्री गणेश्वर महादेव मंदिर देवरूपर सियावा के प्रांगण में पहुंच गए हैं। गाइस दिखाते हैं आगे। छोटा डिब्बा मात्र 50 रुपये में और बड़ा डिब्बा मात्र 100 रुपये में। सियावा महानदी का जल भरने आए हैं दोस्तों। सियावा गणेश्वर मंदिर के प्रांगण में पुनः पहुंच गए दोस्तों। बोलबम समिति वाले लोग सुनावा मैं तोला सुख दुख के दाव पेचमा कंदरा गे मोर ये चोला। ओम नमः शिवाय बोलो, ओम नमः शिवाय। कब क्यों रदक पखर सही में छाव के देह शिव शंकर भोले बाबा पंचानन त्रिशूलधारी उमापति महादेव महाकाल प्रलयकारी हमला साई बोला रे बोलबम बोला रे हम तो कांवर वाला देखा दे बम बम बोला रे ये संगीत तोला मोला। शंकर जी की जय जय बोलो, भोले जी की जय जय बोलो, शिव जी की जय जय बोलो, शंभू जी की जय जय बोलो। पार्वती जी के संग में शीतल षष्ठी होई था बाबा के बारा जाओ गौरी शंकर के बिहा दोनों आँखी माँ देखो हमला। लेकिन महादेव के नाम पुरी के धाम जाओ दोनों पहाड़ी के भी शंभू के दर्शन पावो। मंदिर भीतर मजा के चढ़ावो नदिया के जल अंतकाल जब भी आई बाबूजी पुण्य के फल हमला साई छोड़ा रे। डम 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 बजावे हो
बनावत आवेगा और महादेव मैया नाचे आवेगा और भोले बाबा डमरू बनावत आवेगा ऐसी सुंदर और अखानी बना कैलाशी भैरव ने महानाल में किया और महादेव मैया नाचे आवेगा और भोले बाबा डमरू बनावत आवेगा और महादेव मैया नाचे आवेगा और भोले बाबा डमरू बनावत बोल बम गावा तेरे मंदिर के चक्कर लगावा तेरे बोल बम गावा तेरे मंदिर के चक्कर लगावा तेरे नाचे कंवरिया कंकी नगरिया नाचे कंवरिया कंकी नगरिया भोले बाबा के जलवा चढ़ावा तेरे बोल बम गावा तेरे चक्कर बाबा ला घुमावा तेरे बोल बम गावा तेरे चक्कर बाबा ला घुमावा तेरे बोल बम गावा तेरे चक्कर बाबा ला घुमावा तेरे बोल बम गावा तेरे चक्कर बाबा ला घुमावा तेरे बोल बम गावा तेरे चक्कर बाबा ला घुमावा तेरे बोल बम गावा तेरे चक्कर बाबा ला घुमावा तेरे बोल बम गावा तेरे चक्कर बाबा ला घुमावा तेरे तो गाइस इधर अभी कांवड़ यात्रा वाले लोग रेस्ट कर रहे हैं। इधर सभी लोग रेस्ट कर रहे हैं, प्रसाद खा रहे हैं, उसके बाद में जाएंगे। सो गाइस इधर सभी लोग अभी रेस्ट कर रहे हैं, उसके बाद प्रसाद खाए हैं, उसके बाद में अब फिर से निकलेंगे। देडोंगर बोलबम समिति वाले लोग हमारी यात्रा बोलबम में फुल क्राउडिंग गाइस दिखाते हैं आपको डीजे में फुल डांस करते हुए मौज मस्ती के साथ।
कैलाश पर है हलचल पली, ब्रह्मांड तक है बादल चली, देव पिशाच सभी है बुद्ध सुख। Be professional. DJ Maya. हेलो दोस्तों, इधर प्रसाद वितरण किया जा रहा है ग्राम गोटियावही में शिव मंदिर के पास। कांवड़ यात्रा में आने वाले सभी भक्तगणों को क्या नाम है? क्या गाँव के? क्या गाँव के? गंगा जी का पावन जल जो शिव को गोटियावही चौक रेस्ट टाइम कांवड़ यात्रा। इधर सभी भक्तगण लोग बैठे हैं। हम अपने ग्राम डेडोंगर में पहुंच गए हैं। महावा
शिव है तीन लोक का दाता, शिव है सृजनहार विधाता। चल रे कंवरिया शिव के धाम, चाहे आग गगन से बरसे, चाहे पानी को मन तरसे, चाहे आग गगन से बरसे, चाहे पानी को मन तरसे। चल रे कंवरिया शिव के धाम। चल रे कंवरिया कांवरिया शिव के धाम, चल रे कांवरिया शिव के धाम। चल रे कंवरिया शिव के धाम। चल रे कंवरिया गुरु महादेव। देवडोंगर शिव मंदिर में पहुंच गए हैं दोस्तों। हेलो गाइस, कांवड़ जो इस प्रकार से रखा गया है सभी का सिहावा से कांवड़ यात्रा करने के बाद यहाँ पर आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करते हैं दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब